ये है गाइस मेरा ड्रिल मशीन। और क्या हुआ पता नहीं गाइस, ये तो चल ही नहीं रहा। तो चलो आज देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। और सबसे पहले तो हम इसका बैटरी को चेक करेंगे। और इसका बैटरी में गाइस कोई भी वोल्टेज ही शो नहीं कर रहा। गाइस मुझे डर लग रहा है इसका बैटरी खराब तो नहीं हो गया। गाइस उसके बाद मैंने देखा इसमें एक चार्जिंग पोर्ट है। और गाइस इसके साथ तो मुझे ये वाला चार्जर भी मिला था। तो गाइस चलो बैटरी को चार्ज पे लगा के देखते हैं। और ये देखो गाइस चार्जर में रेड लाइट शो कर रहा है, इसका मतलब बैटरी चार्ज हो रहा है। और गाइस बैटरी फुल चार्ज हो गया। अब चलो ड्रिल मशीन को चला के देखते हैं। और गाइस मशीन तो एकदम से पहले की तरह घूम रहा है।